गाड़ी अब चेक करो आप लोग कैसी हो गई। काम यही है। ओहो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप लोगों का स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो भाई, ये हमारे सामने भाई 390 बीस्ट भाई पॉकेट रॉकेट, जो कि भाई KTM की तरफ से आने वाली है भाई। इसका मतलब बताने की भाई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इसमें भाई लगने वाली है एक्राफोबिक। तो चलो गाइस देखते फुल सिस्टम एक्रा इसमें लगने वाली है आज। क्या चेक करो, तो गाइस ये रही एक्राफोबिक जो को वहाँ लगने वाली है। फुल सिस्टम बैंड पाइप, जो कि हमारा तुलसी बहुत मुश्किल से जुगाड़ किया। कितना में जुगाड़ हुआ ये? यो बैंड पाइप हाँ, जुगाड़ नहीं, फ्लिपकार्ट पे इसका मतलब मिलता है। अच्छा फ्लिपकार्ट पे मिलने लगा। मिलने लगा। कहे कि पहले एक बार हम खरीदे थे ना जुगाड़, पहले बहुत जुगाड़ किए थे। कितना प्राइस का फ्लिपकार्ट पे? 2000 बैंड पाइप का। अब लग जा देखने लगने के बाद क्या आवाज। हाँ, अब देखने के बाद भाई आवाज़ सुनना है इसका, फिर इसके बाद रिव्यू भी लेना है गाड़ी में क्या क्या हुआ है आज तक। क्या कि सुनने में बहुत कुछ आया गाड़ी की वजह से, क्या क्या हुआ है। तो गाइस जब इसकी ढुलकी खुलने वाली है एकदम मस्त। आप देखना भाई इसकी साउंड भाई थोड़ा चेक करते हैं और करवाते हैं, क्योंकि भाई अभी हम भी नहीं सुने ये, मतलब नई जनरेशन वाली बाइक का। तो ढुलकी खुल गया, चेक करो गाइस कितने बड़ी ढुलकी थी। अरे बाप रे बाप, अब स्टार्ट हो भाई भाई क्या लाउड थी। तो अभी बहुत लाउड है भाई, ये ढुलकी खुलने के बाद बहुत ज्यादा लाउड है। तो गाइस चेकआउट हाँ लगाएगा जी, अभी ट्रायल में जा रहा है। तो गाइस आगे ऊपर वाला टाइट हो चुका है और नीचे डमरू खुल चुका है। और भाई एक राइड देखो, एक राइड लेने जा रहा है एकदम लाउड साउंड का। हाँ पूरा एकदम फाड़ के चलाना है। काफी ज्यादा लाउड है ये। काफी ज्यादा लाउड है गाइस, काफी ज्यादा लाउड है। ये लगाना ज्यादा बेहतर रहेगा। हाय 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 इसको। तो गाइस जिसका पाइप ये वाला भाई सीट नहीं हुआ, थोड़ा पाइप को सीधा वगैरह करवाना पड़ेगा। क्या करोगे गाइस, क्या करोगे, उसके साथ बहुत दिक्कत आता है। कष्ट पे कष्ट है तुलसी के साथ। तो गाइस अब यहाँ पे थोड़ा पाइप वगैरह को सीधा करवाना है, क्योंकि डिफॉल्ट पीस मिल गया। तो भाई अब समझ सकते हो, आप जुगाड़ी करना पड़ेगा, तो रिटर्न करना पड़ेगा। रिटर्न करने भाई काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो इसे चेंज मतलब जुगाड़ी कर देते हैं। तो भाई ये गाड़ी तुलसी खाते हुए एकदम पान पड़ाक खाते हुए फिट हो रही है। आज चेक करो उधर, बोलो जुआ केसरी। तो गाइस चेक करो पूरी लाल हो रही है। गाइस कंपनी वाले ने दिया है, ये गलत लिया है। नहीं गलत नहीं, गलत बात नहीं, हम सही लिए हैं गाइस। आप लोग को चेक कराएंगे लिया। देख लो कितना काम जाम हो रहा है। चेक करो गाइस, इसको यहाँ से ऊपर उठाना पड़ रहा है गाइस। चेक करो चेक करो, मेहनत चल रही है भाई गाड़ी पे। कह ये पुराना मॉडल का आ गया था, नया मॉडल में सेट हो रहा है। बैंड पाइप है ना, ये पुराना मॉडल का है, मतलब Gen 2 का इसको गलत दे दिया है। में चिपकवा दिया वो, उसमें ये फिटिंग नहीं खा रहा था तो, बट हम लोग जुगाड़ू है, जैसे जुगाड़ करके लगा रहे हैं। क्या बताया तो गाइस चेक करो, ये भाई फ्लिपकार्ट पे जो भाई जिससे ऑर्डर किया हुआ था, चेक कर सकते हो भाई। ये देखो साफ साफ भाई दिख रहा है, लेकिन दिया भाई BS4 का, मतलब ओल्ड वाले BS6 का। हाँ Gen 2 का दिया,
और इस पे क्या लिख के भाई रखा ये है इसके Gen 3 का है। देखो इस पे लिख के रखा है देखो इसमें। भाई ऑनलाइन के चक्कर में ऐसे ना पड़े, लेकिन थोड़ा भाई को ज़्यादा हड़बड़ी भी था, चेंज नहीं किया, डायरेक्ट लगवाना है। नहीं अरे मूड होता है भाई, सबका मूड होता है, जैसे मेरा मूड होता है, नहीं लगवा चाहे कुछ हो जाए पीछे भी बस। पटक चुका है guys। तो गाइज काफ़ी कष्ट करने के बाद देखो गाइज इस तरह भी फिनिश निकला है, और भाई लगने के बाद थोड़ी तगड़ी हो जाएगी। अभी थोड़ा गंदा लग रहा है अलग बात है, लेकिन तगड़ी हो जाएगी। तो गाइज ये भाई गाड़ी में और एक प्रॉब्लम आ गई भाई, स्टार्ट होने वाली प्रॉब्लम, मतलब स्टार्ट ही नहीं होती, बैटरी बार बार डाउन हो जाता है। सारा कष्ट इसी के साथ कहाँ आया हुआ है। है देखो भाई अब इसको स्टार्ट के लिए ज़्यादा, तुम आप स्टार्ट बटन दाबो। चाबी आप भाई आवाज में थोड़ा बेस आया, नहीं लड़का खतरनाक, तुम तो आरू गजब है, तुम तो आरू गजब है। न्यूट्रल करके रख दो। करो। आई जलता न जलता है। मारे छोड़ दो रहने दो इसी तरह। तो गाइस स्टार्ट हो गया। अब ये भाई एक्रा आवाज है, एक्रा की आवाज है भाई ये। फाइनली गाइस मतलब बहुत दिक्कत है, गाड़ी फाइनल हो चुकी है, इसमें एग्जॉस्ट लग चुकी है। अब थोड़ा एक बार फ्लाईबाय वगैरह देगा लमडा, चेक करेगा फिर से। अब भाई लग रही नहीं, गाड़ी में आवाज़ है। देखो लमडा चल दिया फिर से एक बार लिमिटेड साउंड देने के लिए। हाँ अब ठीक है। नहीं ना अब देखो अब गाड़ी का आवाज़ शांत हो गया बीच में ना, यही चाहिए होता है, बैंड पे एग्जॉस्ट का काम यही है। ओहो फाइनली गाड़ी हो चुकी है पूरा तैयार, और अब ये गाड़ी चल दी अपने घर।